अंबा लग जाए घंटा को पूजा सज्जा पे जो भी हो को सज्जो है भी जैसे ही कोनी मैं को तो ये तो तेरे गाना बैठा था पर नशहरे कि तुम्हें दाऊं बंगले हुसैन शाह वाली साइड दा पक्के सेटल है नौके नशहरे हां नशहरे फैमिली उठाई कारोबार उठाई बात बड़े ठाट कम ही उन को धक्का ही कर वो आप लोग भरा तो लाया थे चाली बंगले ताने सर को ले सच्चे से खुलाया ऐसा में था खाते था पंप रश बड़ा हो गया दाड़े हो गए रश फ्रेश वाले दाड़े हो गए पंप या ना कर के बाद दूर खाई ना मानी आई फिर की ताई जल्दी उत्तर चावल ने बजाओ तला करो तो कचावा नहीं उत्तर चावल तला जमीन में कभी नहीं अब तो कुछ फंक्शन हो गया हां अब है ना सर बड़ा काम वाला मित्र तो दादा खला ने साई मार गाप बात में को लगे बात में जोड़ को निराशा है हां तो सारी खैर नहीं है मार कोई फर्क लागी वाला है ये फर्क लगा आप कोई को करे दिया पता नहीं बैठे बात बोल रहा है साड़ी बोल रहा है अच्छा ये मैं कोई मशीन पे मैं कोई फिट कर देना कोई फिट पानी वाला चिमटा दबा के फूके से मार के चेक करके दे थोड़ा देखो लीवर जा इतना लगा है वो खराई उसका आ गया रुपए लीवर कीने बड़ा लगा लगा गया कुछ फंक्शन गाड़ी जाते चढ़ा गया तो और भाई इतना वल्ला की तना सरुला है वाला यो ऐसे करावट ना हां भाई वो ये साई करना है डिफरेंट है अच्छा मैं ओदी मेहनत की मत यार मां रूप वाली शाह पे ना सारे दिन हाल करके दे शाह पे लगा देना हां मत यार से साल काट दे वो काट देता है तो देखा अल्लाह की दावा और की दावा पता लगा होगा एक कुछ पे कर दे ये गुट के एक जने आज पूरा से काम बैठा और एक तो जे पुराना मैंने कितनी चेकिंग करी यार देर लग रही देखिए एक दो आ रहा है
मला ते पण दात दे पूरा घाना ये के करना हां क्या था पिन्ना ढिलिया हां वो तो पिन्ना लगवाना दो निकलवाना ना तो कुछ गले दी नाल प्ले काट देता मैं आता आज भाग को साड़ी पर पोजीशन बनी पे जाएगा हां लेके तो कुछ आ चलो कुछ प्ले काट देता ये टाइम लेकिन नहीं निकाल काट दो बात हम कुछ तो ले कितने पहले ऐसा